ମଦ୍ରାସ ଅଭିଷେକ ପାଇଁ ତତ୍ପରତା ଆଜି ବସୁଛି। କଂଗ୍ରେସରୁ ୱାର୍କିଂ କମିଟି ବୈଠକ, ରାହୁଲଙ୍କୁ ସଭାପତି କରିବା ନେଇ ଆରମ୍ଭ ହେବ ଔପଚାରିକ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ନିର୍ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱରେ ନିର୍ବାଚିତ ହେବା ନିଶ୍ଚିତ। ଜମି ଜାଲିଆତି ମାମଲା ଗିରଫ ହେଲେ ମୟୂରଭଞ୍ଜର ପୂର୍ବ ଜିଲ୍ଲା ବିଜେପି ସଭାପତି। କଟକରୁ ବାନ୍ଧିଲା କମିଶନରେଟ୍ ପୁଲିସ, ଦୁଇ ଦିନ ତଳେ ଘରେ ହୋଇଥିଲା ଚଢ଼ଉ। ଆଜି ଓଡ଼ିଶା ଆସୁଛନ୍ତି ତିବ୍ଦତ ଧର୍ମଗୁରୁ ଦଲାଇଲାମା। ନବୀନ ନିବାସରେ ଭେଟିବେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ, ଆସନ୍ତାକାଲି ଯିବେ ଗଜପତି ଜିଲ୍ଲା ଚନ୍ଦ୍ରଗିରି। ସରିଲା କଣ୍ଟା, ଗଠନ ହେଲାନି ଟ୍ରିବ୍ୟୁନାଲ। ଆଜିଠୁ ଲୋୟର ପିଏମ୍ଜିରେ ମହାନଦୀ ବଞ୍ଚାୟ କମିଟିର ପ୍ରତୀକାତ୍ମକ ଧାରଣା। ବିଳମ୍ବ ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ରକୁ ଘେରିଲେ ବିଜେଡି ଓ କଂଗ୍ରେସ। ଭାରତ ଶ୍ରୀଲଙ୍କା ବାରବାଟୀ 2020 ପାଇଁ ଟିକେଟ୍ ବିକ୍ରି, ଆଜିଠୁ ଅନ୍ଲାଇନ୍ରେ ପାଇବେ ଦର୍ଶକ। ଡିସେମ୍ବର 17 ଓ 18ରେ କାଉଣ୍ଟରରେ ମିଳିବ ଟିକେଟ୍। ଏବଂ ଆଜିଠୁ 48ତମ ଗୋଆ ଫିଲ୍ମ ଫେଷ୍ଟିଭାଲ। ମାଜିଦ ମାଜିଦଙ୍କ ବିୟଣ୍ଡ ଦ କ୍ଲାଉଡ୍ସ ହେବ ଉଦ୍ଘାଟନୀ ଫିଲ୍ମ। ପ୍ରଦର୍ଶିତ ହେବ 82ଟି ଦେଶର 195 ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର। 10 ଦିନ ଧରି ଚାଲିବ ସିନେମା ମହାକୁମ୍ଭ। ନମସ୍କାର, ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଆମର ଓଡ଼ିଶା। ବର୍ତ୍ତମାନର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରରୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ବୁଲେଟିନ୍। ଯୁବରାଜ ରାହୁଲ ହେବେ କଂଗ୍ରେସର ନୂଆ ସଭାପତି। ସଭାପତି ପଦ ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ତାରିଖ ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଘୋଷଣା ନେଇ ଆଜି ବସୁଛି କଂଗ୍ରେସର ୱାର୍କିଂ କମିଟି ବୈଠକ। ହାଇକମାଣ୍ଡ ସୋନିଆ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ବାସଭବନରେ ଏ ବୈଠକ ବସିବ। ସଭାପତି ନିର୍ବାଚନ ସମ୍ପର୍କରେ ବିଚାର ବିମର୍ଶ କରାଯାଇ ତାରିଖ ସମ୍ପର୍କରେ ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯିବ। କଂଗ୍ରେସ ସଭାପତି ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଶେଷ ହେବା ପାଇଁ 10ରୁ 15 ଦିନ ଲାଗିପାରେ। ସଭାପତି ପଦ ପାଇଁ ରାହୁଲ ହିଁ ଏକମାତ୍ର ପ୍ରାର୍ଥୀ ଅଛନ୍ତି। ଯଦି ଅନ୍ୟ କୌଣସି ନେତା ସଭାପତି ପଦ ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ସମୟ ଭିତରେ ନାମାଙ୍କନ ପତ୍ର ଦାଖଲ ନ କରନ୍ତି ତାହେଲେ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ କରାଯିବ ସଭାପତି। ଗୁଜରାଟ ଏବଂ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନ ଫଳାଫଳ ପୂର୍ବରୁ ରାହୁଲ ସଭାପତି ହେବା ଅନୁମାନ କରାଯାଉଛି। ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ଆମ ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ ପ୍ରତିନିଧି ପ୍ରତାପ ଦାସ। ପ୍ରତାପ, କେତେବେଳେ କଂଗ୍ରେସ ୱାର୍କିଂ କମିଟି ବୈଠକ ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି ଏବଂ କେବଳ ସଭାପତି ନିର୍ବାଚନ ସମ୍ପର୍କରେ ହିଁ ଆଜିର ଏ ବୈଠକରେ ଆଲୋଚନା ହେବ ନା ଆଉ କିଛି ଏଜେଣ୍ଡା ରହିଛି ଆଜିର ବୈଠକରେ? ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଶକ୍ତି, ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ କଥା କହିପାରିବା ଯେ ଆଜି ଦିନ 10:30ରୁ 11 ମଧ୍ୟରେ ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। ଯୋଉ CWC ର ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେଉଛି ଏହା ଏକ ଦୀର୍ଘ ଦିନର ଯୋଉ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରକ୍ରିୟା, କଂଗ୍ରେସ ଦଳର ଯୋଉ ସାଂଗଠନିକ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଚାଲିଥିଲା ସେ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସମାପ୍ତ ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କରିବା ନେଇ ଏକ ଚୂଡାନ୍ତ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ ହେବ ଏବଂ ଆଜିର ଏ ବୈଠକରେ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କରିବା ପାଇଁ ଯୋଉ ପ୍ରକାର ନୀତି ରହିଛି ତାହାର ସମସ୍ତ ନୀତି ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରାଯିବ। ଏବଂ ଏଥିରେ ଗୋଟିଏ କଥା ହେଉଛି ଯେ ଇଲେକ୍ସନ କମିଶନ ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି 31 ଡିସେମ୍ବର ସୁଦ୍ଧା ସାଂଗଠନିକ ନିର୍ବାଚନ ସାରିବା ପାଇଁ କହିସାରିଛନ୍ତି। ତେବେ ଆସନ୍ତା ନିର୍ବାଚନ ଯୋଉ ଅଛି ଗୁଜରାଟ ଏବଂ ହିମାଚଳର ନିର୍ବାଚନ ଫଳାଫଳ ପୂର୍ବରୁ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ହେବେ ବୋଲି ଯାହା ସୂଚନା ମିଳୁଛି। ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଗୋଟେ କଥା ହଉଛି ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଛଡା କଂଗ୍ରେସର ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ପାଇଁ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ନେତା ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଯଦି କେହି ଦାବିଦାର ନାହାନ୍ତି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଯଦି କେହି ନାହାନ୍ତି ତେବେ କେବଳ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀ ଏକମାତ୍ର ସଦସ୍ୟ ଯିଏକି ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଭାବେ ନିର୍ବାଚିତ ହେବେ ବୋଲି ଯାହା ସୂଚନା ରହିଛି। ତା ସହିତ ସହିତ ଏଇ ଯୋଉ ନିର୍ବାଚନ ଚାଲିଛି ଗୁଜରାଟ ନିର୍ବାଚନ ବର୍ତ୍ତମାନ କଂଗ୍ରେସ ପାଇଁ ଏକ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ରହିଛି ନିର୍ବାଚନ, ଗୁଜରାଟ ନିର୍ବାଚନ। ଏବଂ ଏଥିରେ ମଧ୍ୟ କଂଗ୍ରେସ ସମସ୍ତ ଚେଷ୍ଟା ଚଳେଇଛି ଏବଂ କିଭଳି ଭାବେ ବିଜେପିକୁ ସେଥିରୁ ଯୋଉ ତାଙ୍କର ଦୀର୍ଘ ଦିନର ବିଜେପି ଶାସନ ରହିଛି ଗୁଜରାଟରେ ତାକୁ ମଧ୍ୟ କିଭଳି ଭାବେ ଭେଦ କରିବ ତାଙ୍କ ଦୁର୍ଗକୁ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ମଧ୍ୟ କିଛି ଆଲୋଚନା ହେବ। ଏବଂ ଏଇ ଯୋଉ ନୂଆ ନେତାମାନେ କଂଗ୍ରେସରେ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପଟେଲ କଥା କୁହନ୍ତୁ ଏବଂ ଯୋଉ ପାଟିଦାର କଥା କୁହନ୍ତୁ ଏମାନଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଯୋଉଭଳି ଭାବେ କଂଗ୍ରେସ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ସପୋର୍ଟ ଆଶା କରୁଛି ଏବଂ ଗୁଜରାଟରେ ତାଙ୍କୁ କିଭଳି ଭାବେ ନିଜ ଆଡକୁ ଆଣି ଭୋଟ ବିଭାଜନ ଯାହା ରହିଛି ବିଜେପିର ଭୋଟ ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ବିଭାଜନ କରିବାରେ ଯୋଉଭଳି ଭାବେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା ହେବ। ଏଥିରେ ଯୋଉ CWC ର 36 ଜଣିଆ ମେମ୍ବର ରହିଛନ୍ତି, ସୋନିଆ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ସମେତ ଅନ୍ୟ ବରିଷ୍ଠ 36 ଜଣ ରହିଛନ୍ତି, ସେଇ 36 ଜଣ ଏଇ ବୈଠକରେ ଯୋଗ ଦେବେ। ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାରୁ ଜଣେ ମାତ୍ର CWC ର ସଦସ୍ୟ ଅଛନ୍ତି ସୁଶୀଳା ତିରିଆ, ସେ ମଧ୍ୟ ଯୋଗ ଦେବେ। ଏବଂ ଗୋଟିଏ କଥା କୁହାଯାଇପାରେ ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କରିବା ପାଇଁ ଏଇ ବୈଠକରେ ଚୂଡାନ୍ତ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯିବ ଏବଂ ତାରିଖ ମଧ୍ୟ ନିଷ୍ପତ୍ତି କରାଯିବ ଯେ କୋଉ ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କରାଯିବ। ପ୍ରତାପ, ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀ ନିଜେ ଆଜିର CWC ବୈଠକରେ ସାମିଲ ହେଉଛନ୍ତି କି? ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ହେଉଛି ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯାଉଛି ଯେ
निर्वाचन फलाफल आसिबा पूर्वरु हिमाचल प्रदेश एवं गुजरात रता पूर्वरु निर्वाचन प्रक्रिया शेष होई राहुल गांधी को सभापति घोषणा करा जिबा नै कि सूचना रहुची ये के दूर ठीक ना देखो जहां ये बर्तमान इलेक्शन फलाफल सहित राहुल गांधी अध्यक्ष हवा यह सहित कौन संपर्क ना कहीं पूर्व सांगठनिक कार्यक्रम जहां रही सांगठनिक निर्वाचन जहां चली निर्वाचन प्रक्रिया सरी सारी जहां रही जो अध्यक्ष पदर निर्वाचन बाकी रही तेरे इलेक्शन कमिशन सारी एक डिसेंबर सुधा सांगठनिक निर्वाचन सारे जदि डिसेंबर मसर अठर तारीख सुधा ये जो फलाफल आसो जना पड़ी निर्वाचन गुजरात और हिमाचल तो ये निर्वाचन फलाफल सहित कौटि ना कौटि राहुल गांधी अध्यक्ष हबार सहित सामंजस्य जोड़ी जाऊँ किंतु यह सहित कौन से सीधा सड़क संपर्क ना तो आज जो बैठक आलोचना करा निर्वाचन कमिशन जहां कही प्रक्रिया समाप्त करने एक चूड़ान्त प्रक्रिया चली समाप्त होवार अच्छी तेरु निश्चित रूप आज कांग्रेस जो वर्किंग कमिटी निष्पत्ति ने के सुधा अध्यक्ष पदर निर्वाचन सर के सुधा अध्यक्ष राहुल गांधी को जहां एक पूर्व प्रक्रिया चली आसी जहां कि राज्य स्तर और ब्लॉक स्तर निर्वाचन सरी सारी केवल गोटे मात्र बाकी अच्छे अध्यक्ष पदर निर्वाचन आपको किभली भाव समाप्त हो संपर्क में आलोचना करने आज बैठक बसुची और निश्चित रूपे जना पड़े कौटि ना कौटि निर्वाचन पूर्व गुजरात हिमाचल निर्वाचन फलाफल पूर्व राहुल गांधी को अध्यक्ष कर प्रताप ये जो निर्वाचन प्रक्रिया रही सभापति निर्वाचन प्रक्रिया जदि राहुल गांधी के व्यतीत अन्य कई प्रार्थी होना ये केते दिन लागिपे पूरा प्रक्रिया शेष हो सभापति घोषणा पर्यंत देखु गोटे कथा हूँ जो ब्लॉक एवं राज्यर निर्वाचन जो प्रक्रिया चली प्रक्रिया समाप्त हो सारी केवल बाकी अच्छी अध्यक्षों जो प्रक्रिया रही समस्त 36 जन सदस्य आलोचना पर जेहेतु सीडब्ल्यूसी जो मैंने मेंबर रुंत से ही अध्यक्ष पदू अध्यक्ष दावीदार हूँ कितु गोटे पटे जदि देखिए सोनिया गांधी सीडब्ल्यूसी वरिष्ठ सदस्य हिसाब से अन्य जदि 36 जन भितर कई दावीदार होना समस्ते पूर्व बैठक सारी राहुल गांधी को अध्यक्ष विभिन्न पूर्व बैठक मानक नेता माने राहुल गांधी ना को प्रस्ताव कर सारी तो यही राहुल ना को नहीं जो चर्चा चली था राहुल ना को किभली भाव अध्यक्ष पद उपस्थापन करा पूर्व बहु नेता सीडब्ल्यूसी सदस्य माने उपस्थापन कर सारी राहुल गांधी को अध्यक्ष करिवार कौन प्रकार द्वंद्व रोनि तो निश्चित रूपे बैठक आलोचना करेंगे 36 जनिया कमिटी तार निष्पत्ति ने राहुल गांधी को किभली भाव अध्यक्ष करा ओके धन्यवाद प्रताप सूचना पाई प्रताप दास आम प्रतिनिधि जहां सूचना दौले कि आज 10:30 समय बसुची कांग्रेस वर्किंग कमिटर बैठक 36 जनिया वर्किंग कमिटर समस्त सदस्य जोगदेवे एपरिक ओडिशार एकमात्र सदस्य थिबा सुशीला तिरिया जोगदेवे सोनिया गांधी बासभवन में बसवाक बैठक एथिपाय गुरुत्वपूर्ण कारण यह बैठक में ही राहुल गांधी को सभापति करा समस्त औपचारिक प्रक्रियापी तारीख घोषणा कर सभापति निर्वाचन प्रक्रिया घोषणा कर संभावना रही एवं एक प्रकार मोहर लागिबो राहुल गांधी का सभापतित्व नहीं आज ए बैठक रे परवर्ती खबर को जमी जालियाती मामलें मयूरभंज पूर्व जिला बीजेपी सभापति कृष्णचंद्र महापात्र गिरफ होती जमी ठकई मामलें कृष्णचंद्र महापात्र को पुलिस गिरफ कर कटक चहटा घाटू कृष्णचंद्र महापात्र को कमिश्नरेट पुलिस गिरफ कर कोटे टंकार जमी जालियाती मामलें पुलिस बांधि दुई दिन तले घरे चढ़ाउ कर पुलिस संपर्क में अधिक सूचना पाई सहित फोन लाइन में जोड़ी होती आम प्रतिनिधि प्रबीर प्रधान प्रबीर जो भाई भाव में कमिश्नर पुलिस दुई दिन काल खोलताड़ करने शेष गिरफ्त कर कृष्णचंद्र महापात्र तो कौन तक विरोध में मुख्यतः मामला रही अभियोग रही जो आधार में कमिश्नर पुलिस खोजुला और शेष गिरफ्त कर देखो जदि अभोग कह तेब 2011 मसीह नंदनकानन थाना अंचल एक जमी कारबार होता जने रीना धीर नामक जने महिला सहित कृष्णचंद्र महापात्र एक पाखापाखि कोटी टंकार एक जमी जमी किणाबिका डील होता परवर्त समय जिते रीना धीर जाणी पाइले जमी अन्य जन को बिक्री हो सारी तो से रीना से डिल रु अवस्था डिल रु
प्रत्याख्यान करते टा मागे कुशचंद्र महापात्र को किंतु कुशचंद्र महापात्र टंका नदे एक चेक देते जहां कि परवर्त समय से चेक बाउंस होता आई रीना धीर से इन्फोसिस थाना अभियोग करते इन्फोसिस थाना पुलिस मामला रुजु करता कितु से कुशचंद्र महापात्र फेरार हो गले तो यह प्रबीर मुसबी आपल जोड़ी होती भारतीय जनता पार्टी राज्य उपसभापति समीर महांती। समीर बाबू आपको स्वागत और जानिया को चाहिए आपंकर प्रतिक्रिया आपण दलर मयूरभंज जिला सभापति कृष्णचंद्र महापात्र को पुलिस गिरफ्त कर विरोध में संगीन अभियोग आसमी जालियाती कर निश्चित रूपे ये खबर विलंबित रात्रि पाई मु स्पष्ट करने चाहे आईनी कहीं नुहति जदि तांकर ये जमी जालियाती किसी संप्रति थाए पुलिस गिरफ्त कर आईनी ता बाटे निश्चित रूपे काम करें प्रकृत पक्षे से कौन जालियाती से संपर्क आम विशेष कि जानू आज से विषय आम तथ्य संग्रह करू तेणु तापर दलर निष्पत्ति दल को दृष्टि एक चिंता कर आईन तो निश्चित रूप से काम कर दल विरोध में कार्यानुष्ठान ना ना से कथा तो आज गत काली विलंबित रात्रि आम खबर पाई तार सत्यासत्य आज आम अनुधान करू तथ्य संग्रह करी से भाई घटना घटी थाए संपुक्ति आम अनुभव करू निश्चित दलय कार्यानुष्ठान हम आम तो प्रथम स्पष्ट करी नुहति नहीं ठीक आईन उपर किंतु सीत महांती मयूरभंज जिले में आपण दलर जी सभापति विरोध में जदि एभली संगीन अभियोग आस ठकई अभियोग से संप्रक्ति होती जालियाती अभियोग से संप्रक्ति होती दल संगठन उपरे दलर भावमूर्ति उपरे तार प्रभाव पड़े ना ना नहीं प्रभाव पड़ा न पड़ा उपर तो आम समय कह कि मयूरभंज जिले में जो भाव में जिला प्रशासन विरुद्ध कलेक्टर जो संप्रक्ति दुर्व्यवहार प्रदर्शन करने आमर जिला परिषद सदस्य मानूं जो भाई भाव दुर्व्यवहार प्रतिवाद में भारतीय जनता पार्टी जो आंदोलन को ओल्लैला से आंदोलन चली समय रे ये पुलिस जदि जालियाती खबर आगु था से निश्चित रूपे करवा कथा किंतु ये समय को देखी जिते मयूरभंज जिले में प्रत्येक ब्लॉक रे आंदोलन चलू जिला प्रशासन विरुद्ध यही समय ही प्रश्नवाची सृष्टि कर निश्चित रूपे आम यह विषय तदंत करू तदंतर जदि ठीक ये थी निश्चित रूपे से संप्रक्ति थी कार्यानुष्ठान हम किंतु मयूरभंज जिले में मयूरभंज गोटे अंचल हूँ शेड्यूल एरिया जो आदिवासी अधूषित अंचल जो गत निर्वाचन में भारतीय जनता पार्टी को मयूरभंजवासी 56 जिला परिषद 49 जिला परिषद निर्वाचित होते प्रमाणित करुची मयूरभंज कोठी ना कोठी आदिवासी भौणी भाई माने निश्चित रूपे भारतीय जनता पार्टी एवं नरेंद्र मोदी को विकल्प भाव में देखी से आंदोलन चली कलेक्टर ऑफिस सामने धारण में दीर्घ दिन लाने बसी ब्लॉक गुड़ी करे आंदोलन चली समय को नहीं ये गोटे संदेह सृष्टि कर संदेह पक्ष कहीं आपन को यह सन्देह एवं द्वितीय कथ हूँ ये सन्देह पक्ष कौन कारण है पारे आपन को लगुच मत लगुच आम तो पूर्वर कही ये बीजेडी शासक दल 17 वर्ष नवीन बाबू शासन में जिलापाल मैने एसपी मैने जो भाई भाव में शासक दल हाथ बारिश साजिंट यह सर्वजन विदित ए बीजेडी सभापति साधारण संपादक भाई कार्य कर तो ये समय रे जो प्रकार भाव में घटी ये सन्देह दृढ़ीभूत करुच्छे तो जी संप्रक्ति अच्छी सी एत दिन केस अच्छी निश्चित रूपे पुलिस तरह कार्यानुष्ठान करता आईन रूर्ध कहीं नुहति आईन संप्रक्त अच्छी मानने सी बीजेपी रिए भी हो दंडित हम धन्यवाद समीर बाबू आपंकर प्रतिक्रिया समीर महांती भारतीय जनता पार्टी राज्य उपसभापति जहां प्रतिक्रिया थिला आईन अनुसार जदि किए दोष कर दंडित हो दल विचार कर परवर्त पदक्षेप नब कृष्णचंद्र महापात्र संपर्क में एक से कहते हैं सन्देह रही जिते मयूरभंज जिले में बीजेपी पक्ष आंदोलन कर जिला प्रशासन विरोध में ठीक से ही समय यह कार्यानुष्ठान संदेह सृष्टि करुच्छी उद्देश्यमूलक भाव में
गिरफ करा जाई नाही त कारण कृष्णचंद्र महापात्रंक विरुद्ध रे बहु पूर्वरु ए मामला थिला एबे काहे की पुलिस गिरफ कला प्रवीर प्रधान प्रतिनिधि मध्ये हम सहित फोन लाइन जोडी होचंती प्रवीर जानिया को चाहे जो अभिजोग आसुची बीजेपी पक्षरु जे ए बहुत पुराना मामला 2012 रा मामला किंतु ए पर्यंत कमिश्नर पुलिस काहे की पदक्षेप नै नथिला जहा को नै की समान प्रश्न मध्ये उठौचंती देखो सबकी सही दल पक्ष कृष्णचंद्र महापात्र विरोध में कौन कार्यानुषान नियाजी ता दल पर निर्भर करुच्ची किंतु वर्तमान पुलिस तो कार्यानुषान आज कोर्ट चलाण करूँ आप जो कथा कौन बीजेपी दल जहाँ अभोग कर 2012 मसीह अभोग कितु आज कहीं पुलिस गिरफ्त कला निश्चित भाव एक कथ दल पक्ष उठ कारण आप देखिए जेहेतु मयूरभंज जिले में बीजेपी बर्तमान सक्रिय रही जेहेतु दबदबा बर्तमान बढ़ी चली सेठी तो निश्चित भाव यही समय गिरफ्त करने पार्टी पक्ष अभोग किंतु देखिए जिते बे चेक बाउंस मामलें जिते बड़े कोर्ट में जिते बड़े वारंट इश्यू हम से ही समय पुलिस गिरफ्त कर किंतु ता पूर्व जिते वारंट इश्यू हो ना से पर्यंत पुलिस किमी गिरफ्त करा हूँ पुलिस जुक्ति जुक्ति जिते बड़े एसडीजेएम कोर्ट रू भुवनेश्वर एसडीजेएम कोर्ट रू कृष्णचंद्र महापात्र विरोध में वारंट जारी है से समय पुलिस घर पर रेड कला आ पुलिस रेड करने का कटक गिरफ्त कर किंतु गोटे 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 पटे हूँ पुलिस जुक्ति अनेपटे आप देखिए पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी अलग अलग जुक्ति तो एभली स्थित आप देखिए आज कोर्ट चलाण करदी कृष्णचंद्र महापात्र कोर्ट में जदि समाधान हो जापे जहां से जमी डिल होता रीना धीर नाम जन महिला सहित जो समझौता हो जापे जदि भितर समाधान हो पाए तेज निश्चित भाव सांगे सांगे बेल मिल पाए धन्यवाद प्रवीर सूचना प्रवीर प्रधान प्रतिनिधि सूचना दौले जे आज कोर्ट में प्रड्यूस कर कृष्णचंद्र महापात्र को एवं जमीन तर निर्भर करुच्चे किभली भाव जो जहाँ जी ठके अभोग आनी सीए तर भूमिका उपर निर्भर कृष्णचंद्र महापात्र को कोर्ट में जमीन मिलवा खबर जारी।